नमस्कार दोस्तों, हेल्थ टिप्स हिंदी में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में खांसी को जल्दी से ठीक करने के लिए नेचुरल रेमेडीज़ के बारे में जानेंगे। इसे जानने के लिए ये वीडियो अंत तक देखें और इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल के बेल बटन को दबाना ना भूलें। तो आप जानते हैं कॉफ की नेचुरल रेमेडीज। दोस्तों, हम सब जानते हैं खांसी एक कॉमन बीमारी है। हमारे घर परिवार में किसी ना किसी को खांसी रहता ही है। खांसी के लिए हल्दी यानी कि टर्मरिक को आयुर्वेद में बहुत इम्पोर्टेंस दिया गया है, क्योंकि टर्मरिक इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, साथ ही साथ बीमारी को जड़ से हटा देता है। हल्दी खपा बनाना रोकता है और खपा से होते बीमारियों को जड़ से दूर कर देता है। हल्दी एंटीबायोटिक भी है और एंटी एलर्जिक भी है। ये बैक्टीरिया को ख़त्म करके ब्लड को साफ कर देता है। इस रेमेडी में टर्मरिक के साथ शहद, घी और नमक का यूज़ करेंगे। शहद में एंटीबायोटिक गुण होते हैं और ये गला पर एक लेप लगा देता है। इससे गले का इन्फेक्शन ख़त्म होता है। नमक भी बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। अब देखते हैं इस दवा को कैसे बनाना है। एक कटोरी में आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर डालिए और इसमें आधा छोटा चम्मच घी मिला दीजिए। इसमें एक छोटा चम्मच शहद डालिए और एक चिटकी नमक इसका साथ डाल के अच्छा से मिला लीजिए। ये कफ का नेचुरल रेमेडी रेडी हो गया। इसे रोज़ाना सुबह खाली पेट और रात के सोने से पहले खाना है। इस मेडिसिन को खाने के बाद 1 घंटा तक पानी नहीं पीना है। दोस्तों, दिन में 2 बार मेडिसिन को लेने से कफ में आराम मिलता है। रात को सोने से पहले लेने से गले में बहुत धीरे तक इस दवा का लेप का लगे रहने से कफ ठीक करने में हेल्प करता है। इस दवा 3 दिन में कफ को कम कर देता है। इसके साथ साथ थोड़ा सावधानी रखना होगा। कफ में कोल्ड चीज़ें जैसे आइसक्रीम, शरबत, कूल ड्रिंक्स नहीं लेना चाहिए। गर्म चीज़ कफ को बहुत अच्छा रखता है, जैसे कि हॉट सूप वगैरह। दिन में आप थोड़ा थोड़ा ऑयली चीज़ों से दूर रहें, क्योंकि ये कफ को इंक्रीज करता है। नॉनवेज का सेवन भी ना करें। खाने में लहसुन, नींबू, आंवला, तिल, मेथी, लौंग, सौंफ, काले मिर्च, अजवाइन, धनिया, हल्दी, अदरक ये सब चीज़ यूज़ करना चाहिए। जिनमें विटामिन सी बहुत मात्रा में मिलता है, वो चीज़ों का सेवन करना चाहिए। इसलिए लेमन, मौसम्बी, पत्ता गोभी खाने से हेल्प कर सकता है। इनके अलावा तो दोस्तों, ये थी हमारी ये वीडियो। मानते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले वीडियो में मिलेंगे नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे और आपका ख्याल रखें। धन्यवाद।